अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरे सब कह रहे होंगे। इंशाल्लाह आज का वीडियो है बॉबकैट कैटरपिलर स्टार्ट नहीं हो रहा है, इसको चेक करेंगे, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। शेल्फ मार इसका पंप का स्विच काम नहीं कर रहा लगता है, देखना पड़ेगा। ये डीजल नहीं पास कर रहा है इसलिए स्टार्ट नहीं हो रहा है, लंबा सेल्फ ले रहा है, उसको देख लेंगे। उसको गिरा के स्टार्ट नहीं हो रहा है, अभी इसको चेक करेंगे। करंट आ रहा है नहीं है, देखते हैं पहले। ये देखिए डीजल खींचने वाला पंप में करंट ही नहीं आ रहा। आज सुबह से ऐसा हुआ, कल सही चलता था। नहीं, सुबह मैं काम कर रहा था, ये क्या पूरा बता वहां से लेके आ रहा था, इधर आके ना बंद हो गया, पहले बंद हो गया, डायरेक्ट बंद हो गया। अच्छा, चलते चलते ना बंद हो गया। ये डीजल वाले में करंट नहीं आ रहा है पंप में। अब देखते हैं फ्यूज इसका। देखें फ्यूज चेक कर लेते हैं। 24 वोल्ट का है टेस्टर, इसलिए लाइट डिम बता रहा है। ये राइट साइड में 4 नंबर का फ्यूज है, ये पंप का करंट का है, ये वाला। चार दे उधर से कितना फ्यूज है तेरे पास? नहीं ना होएगा तो इसमें होएगा, पहले शॉर्ट चेक कर लेते हैं एक तार से। शॉर्ट है तो पता चलेगा ना। अभी देख, हाँ चल रहा है, चल आवाज आ रहा है, यही है फ्यूज। अब देखें मोटर काम कर रहा है, मगर लोड ज़्यादा लेके मगर फ्यूज उड़ गया होगा। 1 2 3 4 चौथा नंबर का है। बोलो ये फ्यूज लेके आओ, नहीं तो कला माता जी को फ्यूज है। ये देखें ये फ्यूज उड़ गया है, शॉर्ट हो गया है। इस बार फ्यूज लगा देते हैं, 15 नंबर का है। देखिए अभी दोनों साइड करंट आ रहा है, फ्यूज सही हो गया है। अभी चेक करेंगे पीछे पंप काम कर रहा है नहीं। देखें देखें अभी काम कर रहा है, आवाज आ रहा है। देखें पहले नहीं आ रहा था, देखें करंट भी, देखें पहले नहीं आ रहा था, अभी देखें करंट आ रहा है। अभी चेक करेंगे स्टार्ट करके। बंद करके स्टार्ट कर। स्टार्ट कर फिर। सही हो गया। इंशाल्लाह आज की वीडियो इतना ही। वीडियो पसंद आ गई तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।